आपे खोल दे आपे खोल दे जिन्हें तो लोग ना खोलेंगे नहीं चले, पढ़ाई भी नहीं चली, की करोगे? फिर रिक्शा रुक्शा चलाओगे फायदा नहीं ना। पढ़ाई अपना करते रहो, चैनल चल गया और भी वधिया, जॉब भी करते रहो। हुण मैंने 2 साल कहीं और जा रहे हो ओके तो प्रभजोत भाई ये देखो अपना एक और छोटा सा भाई मिलने आया और ये गिफ्ट लेके आया, ये गॉगल ये भाई लेके आया। एक थैली और भर गई है, पीछे कहाँ भाई थैली, ये थैली यहाँ भर गई है, फोटो है, केक है। तो भाई इतना प्यार मत दिया करो, आप लोग मिलने आ जाते हो ना, वही काफी होता है। ये सब मत लाया करो, इससे प्यार नहीं बढ़ता। प्यार होता है कि हाँ आप लोग आ गए हो। प्यार इससे है कि सिर्फ आप अभी आपने देखा ना बाइक के कितना मजा कर रहे हैं हम सब भाइयों के साथ। एक भाई है, इनका भी एक चैनल है, क्या नाम है भाई चैनल का? और ये भाई साहब ये आए हैं बद्रीनाथ से, नहीं कहाँ से, बैजनाथ, सॉरी बैजनाथ से, हिमाचल से स्पेशली आए हैं मिलने के लिए। यार थैंक यू सो मच। कितने बजे चले थे? रात को 2 बजे चले थे और यहाँ अराउंड 8:30 के आसपास आप पहुँचे हैं। यार मतलब हिम्मत है। हम लोग जैसे घूम गए थे और इन्होंने मेरे को देखा ये मुझे रास्ता नहीं मिल रहा था। ओके, और ये लकली मेरे को मिल गई रास्ते में, ये लेके मैं क्या मैं भी वहाँ पर ही जा रहा हूँ। तो मेरा एक छोटा सा मेरा भी है। अच्छा क्या नाम है? बाबा भूरिया करके। अच्छा बाबा BHUR भाई जाना चेक करना, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो भाई सब्सक्राइब करना, ठीक है ना? और वीडियो डालते रहना, मेरी तरह मत करना, ठीक है ना? तो सही है।